डिपार्टमेंट ने इससे पहले भी इसका काम स्टार्ट किया था, बट अनफॉर्चुनेटली उनको वो फिजिबिलिटी नहीं मिल रही थी। वो काम करने का जो इनका जो होना चाहिए था, एक से फॉर एग्जांपल उनका ज़मीन थी वो फिजिबल नहीं थी। मैन एंड मशीनरी, जो मशीनरी लगी थी वो यहाँ पर काम नहीं कर पा रही थी, इसीलिए इसका काम रुक गया था कुछ अरसे के लिए। उसके बाद ऑनरेबल एमएलए साहब ने मिनिस्टर से मिलकर इस पे पूरी तौर पर एक टीम उन्होंने एक टीम बनाई, तो उन्होंने इसका जायज़ा लिया कुछ एक महीने पहले, कुछ 15 दिन पहले। इसका जो सॉइल टेस्टिंग का इशू जो था वो सॉल्व हो गया, और आप आज देख सकते हैं कुछ दिनों पहले ही इसका काम स्टार्ट हो चुका है। शुक्रिया करा अम खतर एमएलए सोनावारी से अम खतर अनथक कोशिश कर अमुक प्रोजेक्ट कर अप्रूव। तम पे टेक्निकली फॉल्ट सॉइल सॉइल टेस्टिंग खतर अत पाइल वालने हाई मज डिपार्टमेंटली सॉइलस मज मेच मज वालने, मगर चूँकि ये लग भग यह 50-60 वरियों पे कन आय त्राने तम तल तमिक टेक्निकली फॉल्ट अमिस ग रेट डाउन तम रेट निम मेच मज वालने पाइल, मगर सह दलील कहें अमिस कन मज। तम मूजूब पे अमिस यह रिवाइज रेट अत कर अती गो नाइसर गो अप्रूव, नाइसर गई अमिच फिक्सिंग रेट, तो तिमन बुनियादन पे गई अत इंशाल्लाह। शुक्र गुजार गवर्नमेंट, मौजूद गवर्नमेंट।